सब्सक्राइब कीजिए इंडियन फूड एंड ब्यूटी चैनल को और ये बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है। रेड कलर के बटन पे क्लिक कर लें, साथ साथ नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन कर लें ताकि तुरंत आपको नोटिफिकेशन मिल जाए और आप नए वीडियो के साथ अपडेट होते रहो। हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल इंडियन फूड एंड ब्यूटी और मेरा नाम है अंजलि। तो फ्रेंड्स, आज मैं जो है ऑनेस्टली रिव्यू करने जा रही हूँ नेचर्स एसेंस का फेस वॉश, क्योंकि समर आ चुकी है। तो समर में जो है फ़ेस वॉशेस ज़्यादा यूज़ में होते हैं, यूजेस ज़्यादा करते हैं अपन। और साथ ही साथ जो है गर्मियों में क्योंकि स्वेट हमारे फेस पे सॉइल वगैरह बहुत ज़्यादा डस्ट जो हमारे फेस पे इकट्ठी हो जाती है और अक्सर जो है गर्मियों में स्किन के ऑयली स्किन के लिए भी बहुत प्रॉब्लम रहती है, बहुत सारी स्किन टाइप्स को प्रॉब्लम हो जाती है। तो मेरा फेवरेट ये फ़ेस वॉश है जो कि मैं काफ़ी टाइम से यूज़ कर रही थी। और मतलब मैंने बहुत सारे ब्रांड्स यूज़ कर रहे हैं, बहुत सारे फ़ेस वॉशेज़ यूज़ कर रहे हैं, लेकिन मेरा फेवरेट तो यही है। क्योंकि जो है और फ़ेस वॉशेज़ यूज़ करती हूँ फॉर अ चेंज के लिए यूज़ करती हूँ, लेकिन सबसे बेस्ट और सबसे ज़्यादा सूट भी मुझे यही करा फ़ेस वॉश। और मतलब और फ़ेस वॉश में इतनी प्रॉब्लम नहीं हुई, लेकिन इस फ़ेस वॉश को ज़्यादा प्रेफर करती हूँ। और मेरे पास हमेशा यही फ़ेस वॉश ही अक्सर रहता है और फ़ेस वॉशेज़ फॉर अ चेंज के लिए यूज़ कर लेती हूँ बीच बीच में, लेकिन सबसे ज़्यादा इसी को ही रखती हूँ और इसी को ही यूज़ करती हूँ डेली पर्पज़ पे। और बीच बीच में जो है मैं हफ्ते में एक दिन का गैप देती हूँ, एक दिन फ़ेस वॉश नहीं यूज़ करती, क्योंकि ज़्यादा दिन फ़ेस वॉश यूज़ करने से भी, क्योंकि फ़ेस वॉश में केमिकल भी होता है फ्रेंड्स, तो हमारी स्किन पे भी इफ़ेक्ट पड़ता है। तो थोड़ा आप इस चीज़ का भी ध्यान रखें। तो मैंने बहुत सी जो है टिप्स आप लोगों के साथ शेयर भी करी हैं और बहुत सारी वीडियोस में, तो मैं इस बारे में आपको बता देती हूँ जल्दी से कि इसका क्या प्राइस है और इसका क्या स्विच है। और ये ट्यूब में आता है और 65 ml का है। इसमें आप डिस्क्रिप्शन वो जो है जूम करके आप इस वीडियो में जो है देख सकते हैं। मैंने जूम करके इस वीडियो में दिखाया है कि पीछे क्या क्या इंग्रेडिएंट्स यूज़ किए हुए हैं। वैसे तो इसमें एलोवेरा है, नीम है और ये जो है इसका स्वेच आप देख पा रहे हैं, बिल्कुल बहुत ही जो है जेल टाइप है, ट्रांजी लुक है, थोड़ा सा ग्रीन कलर है क्योंकि एलोवेरा का वो है, तो इसलिए ग्रीन दिया गया है। और इसकी जो उसका जो फ्रेगरेंस है, खुशबू है, वो भी बहुत ही भीनी भीनी है, ना ज़्यादा तेज़ ना ज़्यादा हल्की, और बहुत ही अच्छी खुशबू है। लाइट जो है लाइट अच्छे से मतलब स्प्रेड हो जाता है अपने फेस पे, जो हम अच्छे से फेस वॉश यूज़ कर सकते हैं। मैं एक छोटा सा एक सीक्रेट भी आपके साथ शेयर करना चाह रही हूँ कि जब भी आपके फेस पे पिंपल हो या दाने हो, तो आप इसे फेस वॉश तो आप रेगुलर बेसिस पे यूज़ करते ही हैं, फेस वॉश पे करा और फेस धो लिया, लेकिन आप इसे पिंपल पे आप इसे ट्यूब जैसे दवाई लगाते हैं, मेडिसिन ट्यूब लगाते हैं हम दानों के ऊपर, तो हम इसे वैसा ट्यूब की तरह भी लगा सकते हैं। आपके जहाँ पे पिंपल हो रहा हो आप उस पर ऐसा मेडिसिन की तरह आप उसे उसके ऊपर लगा लें, बिल्कुल थोड़ा सा लगा लें और सूखने दें। उसके बाद आप डेली ऐसे करेंगी ना, तो आपका जो पिंपल है वो अपने आप धीरे धीरे जो है सूख जाएगा, ख़त्म हो जाएगा, निशान भी नहीं पड़ेगा। मैंने खुद ये ट्राई करा है, मुझे बहुत अच्छा लगा, तो इसलिए मैंने आपके साथ ये चीज़ भी शेयर कर ली है। तो आई होप कि आपको अच्छा लगे, ये वीडियो आपके लिए काफ़ी यूज़फुल और हेल्पफुल रहे, और मैंने ऑनेस्टली सब चीज़ें आप लोगों के साथ शेयर करी। और बाकी मैं इसको बिल्कुल 10 आउट 10 दूँगी, बहुत ही अच्छा फ़ेस वॉश है ये। और मैं ज़्यादातर किसी भी इतने फ़ेस वॉशेज़ को अच्छा नहीं कहती, लेकिन हाँ, मैं इसके लिए 10 आउट 10 दूँगी इस प्रोडक्ट के लिए, तो बहुत ही अच्छा है। और अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार हैं फ्रेंड्स, तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और मुझे कमेंट सेक्शन में भी ज़रूर बताएं कि आपको कैसा लगा वीडियो। तब तक के लिए बाय बाय।